हेलो। कल से मुझे बुखार, सर्दी, जुकाम, खांसी खांसी तो बहुत ज़्यादा आ रही है। इस टाइम जब खांसी आ रही है ना तो इतना दिक्कत हो रहा है। तो आप लोगों से सजेशन लेना था कि कुछ घरेलू उपाय बताइए कि मेरी खांसी ठीक हो जाए, क्योंकि खांसी जब आ रही है तो इतना दिक्कत हो रहा है ना। तो डॉक्टर कल मैं गई थी दवा के लिए, लेकिन डॉक्टर बोले कि इस टाइम ज़्यादा दवा खाना सही नहीं है, तो आप कुछ घरेलू उपाय कीजिए, काढ़ा वाढ़ा बनाकर पीजिए। तो आप लोग मुझे सजेस्ट कीजिए कि खांसी के लिए कैसा काढ़ा बनाकर पिएँ कि जल्दी से ठीक हो जाए। क्योंकि सिरप दिए हैं, सिर्फ मैं खांसी का सिरप लेकर आई हूँ और बुखार का जो है टैबलेट है